shape of the molecule? Yes. Kunjal? Am I audible to? I am asking if there are two electron pairs, that is two bonds, what will be the shape of the molecule? And there is no lone pair. Kanak? Linear. And three means, Kunjal, aapka response nahi acha aa raha class mein. Triangular planar. Okay, so this point I have already told you earlier. Kunjal, maine aapka naam mark kiya hai. I want to see your response. The valence shell is taken as a sphere with electron pair localizing on the spherical surface at a maximum distance from one another. So generally, simply remember that the electrons are at a maximum distance from one another. Another postulate of Wesper theory is that a multiple bond is if it is a single electron pair. जैसे अगर डबल बॉन्ड है तो उसको हम एक सुपर इलेक्ट्रॉन पेयर लेते हैं, लेकिन एक सिंगल बॉन्ड ही सिंगल इलेक्ट्रॉन पेयर कंसिस्ट करते हैं, ठीक है. एंड द टू और थ्री इलेक्ट्रॉन पेयर्स ऑफ अ मल्टीपल बॉन्ड आर ट्रीटेड एज अ सिंगल सुपर पेयर. आई विल बी कमिंग टू दिस पॉइंट व्हेन आई एम यूजिंग द ब्लैक बोर्ड. तो सिंपली रिमेंबर कि अगर आपका डबल बॉन्ड है या ट्रिपल बॉन्ड है, सो दे आर टेकन एज अ सिंगल इलेक्ट्रॉन पेयर, ओके, या सिंगल सुपर इलेक्ट्रॉन पेयर. व्हेन टू आर, आई विल बी शेयरिंग दिस पीपीटी विद यू इन द ग्रुप. व्हेन टू आर मोर रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स कैन रिप्रेजेंट अ मॉलिक्यूल, वेस्पर मॉडल इज एप्लीकेबल टू एनी अदर स्ट्रक्चर. लाइक इफ आई एम टेकिंग द केस ऑफ ओजोन एंड एनी अदर केस, नाइट्रेट आयन, द वेस्पर थ्योरी इज इवन एप्लीकेबल टू ऑल द रेजोनेंस स्ट्रक्चर्स. The repulsive interaction of electron pairs decrease in the order. Maximum repulsion is between the two lone pairs. Then it is between lone pair and bond pair. And the least repulsion is between bond pair and bond pair. It means if there are two lone pairs present, they will repel each other to the maximum extent. This is a very important one marker question. Lone pair repulsion is maximum, followed by lone pair, bond pair repulsion, followed by bond pair repulsion. Are you noting the points? Or I am going too fast? Ma'am, too fast. Ma'am, you're going too fast. Ma'am, okay, yahan se likh too fast. PDF share kar dena. हाँ, ये मैं पीपीटी ही शेयर कर दूंगी. ओके, मैं अभी ब्लैकबोर्ड पे भी करा दूंगी आपको थोड़ा सा मेन मेन पॉइंट्स. Okay, now these are certain common geometries which I have already discussed with you. Okay, now for these I am using the blackboard only. Okay, so it means I have to repeat the points. Okay, so I am now again sharing the blackboard. Now see, according to the Wesper theory, first point, electrons, they are pair repel each other. I am writing in short, electron pairs repel each other. Second thing, the shape of a molecule, this was actually the first postulate, the shape of molecule depends on total number of electron pairs. I'm spotlight. I just remember. Okay. The shape of the molecule depends on the total number of electron pairs. Now, total number of electron pairs means whether it is both lone pair as well as bond pair. Lone pair and bond pair. LP means lone pair and bond pair. Third point, repulsion between the electron pairs. Repulsion between the electron pairs are in order. In which case the maximum repulsion is there? Lone pair. Lone pair.
must repel each other to the maximum extent. Loan payer, loan payer, loan payer, bond payer. इनमें comparatively loan payer, bond payer, and the least repulsion is between two bond payers. Okay. Another postulate is that multiple bonds means double bond as well as triple bond are treated as single super electron pair. Is it okay? So these are in short the main postulates of Wesper theory. So you can also go through NCERT. They have given all the postulates. So I am telling these postulates in short. Okay. और बेटे ये जो आपका टॉपिक है ना ये ऐसा है कि आपकी पूरी 11th और पूरी 12th में इट विल बी वेरी यूजफुल. ठीक है. और ये सारा टॉपिक समझने वाला है. 12th में जैसे पी ब्लॉक होता है, एस ब्लॉक एलिमेंट्स है. सो इट बिकम्स वेरी मच इजियर इफ यू आर नोइंग थ्रू योर बेसिक्स ऑफ क्लास 11th. अभी 12th में कितने सारे बच्चे ऐसे हैं दोस्त हैव नॉट स्टडीड इन क्लास 11th एंड नाउ दे आर गोइंग टू क्लास 11th. क्योंकि 11th की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, वी कांट डू इट विदाउट द क्लास 11th. 11th इज द बेसिक ऑफ केमिस्ट्री. इज इट ओके? सो दीज वर द मेन पोस्टुलेट्स. नाउ दिस टेबल वी हैव ऑलरेडी डन. कैन यू सी दिस टेबल नंबर 4.9? ओके, लेट मी टेल यू अगेन इफ यू वॉन्ट. प्रॉपर टेबल ही बना देती हूँ फटाफट, बट प्लीज नोट इट फास्ट. ओके, it will be just a recap, then we are going to proceed further. Number of electron pairs. Number of electron pairs means bonds. Okay, so first case one, what we are taking is case one. In central atom is not having, central atom is not having any lone pair. Central atom is not having any lone pair. This case we have already done. Center atom is not having any lone pair. Okay, so I will be doing it fast. Or can you see your copy? जहाँ पर आपने चलो दो मिनट करते हैं. Copy में आपका लिखा हुआ है, but you can see it. Number of electron pairs. Then is the arrangement of electron pair. Then geometry of the molecule, molecular geometry or shape, molecular geometry or shape, and example. Okay. Now case first means two electron pair. If there are two electron pair, then now electron pair means only bond pair. There is no lone pair on the central atom. Two means what is the arrangement? Linear. Shape or geometry is again same. So when there is no lone pair, then the shape and geometry as well as the arrangement, these three are same. An example we have done is BeCl2. Okay. Or we can also take is MgCl2. Okay. Now when there are three, we all know that is this trigonal planar. What is the angle? 120. Suppose I have taken AX2. Le liya. ठीक है ना, AX2, there is no lone pair. So यहाँ पर ओके AX and X and the angle is of 120 degree. Now when it is triangular planar, I am taking it as A means central atom. 180. नहीं, इसमें कितना होगा 120 degree? मैम ऊपर वाले में 180 होगा. Yes मैम, ऊपर वाले 180. degree. So it is trigonal planar. So shape and geometry same. Triangular or trigonal planar. And the example is BF3AlCl3. Now, if it is 4, that is AX4 type, then it is generally tetrahedral.
Tetrahedral. What is the bond angle in the case of tetrahedral? 109.5. Okay, AX4 I am taking it. So these are 4X. And the bond angle is 109.5 degrees. Now 5 means AX5. Example is PCL5. What is the shape? Diagonal bipyramidal. No, yes, single pyramidal. Trigonal or triangular? Trigonal and triangular. Right side of the board is not visible. Okay. Yes, ma'am, it's visible now. It is triangular bipyramidal. I drew, showed you the shapes also. Trigonal bipyramidal means three of them are in a plane. You can see. Now see, triangular means three of them are in a triangular, one is above it and one is below it. So this type of geometry is called as trigonal bipyramidal. Three of them are triangle, one is above it and other is below it. Now in the case of triangular bipyramidal, these angles are of 120 degree. But the one which is above and below, ye wala angle. This 90 degrees. So there are two type of angles. One of them is 120 degree and other is of 90 degree. Now the last case what we have done is the case of sixth one. And there are six octahedral. Octahedral or square bipyramidal. This is another name. Octahedral or square bipyramidal. Now all the angles here are, example is SF6. SF6, all the angles are of 90 degree. Yes, ma'am. Ma'am, ऐसे तो किसी मतलब कोई भी compound है उसमें तो angle define ही नहीं कर सकते. जब dipole moment लगेगी तो angle तो vary करेंगे. इन सब केसेस में अगर आपका लोन पेयर नहीं है, व्हाट इज द डाइपोल मोमेंट ऑफ एसएफ6 स्प्रिंग? जीरो हो जाएगा ना, लोन पेयर ही नहीं है, वैसे भी देखें. नाउ इन दिस केस व्हेन देयर आर नो लोन पेयर्स, द डाइपोल मोमेंट विल बी जीरो. यू कैन सी ऊपर और नीचे वाला कैंसिल हो गया. So what will be the resultant? They will get cancelled. So all these molecules are non-polar. Dipole moment is zero. Is the point clear? Yes, ma'am. Yes, ma'am. So dipole moment basically comes into count when the central atom has a lone pair. Now we are moving further. So this was a simple table when the central atom is not having the lone pair. So now I am coming to the case 2. Molecules having both lone pair and bond pairs on central atom. Molecules having both lone pair and bond pairs on the central atom, and these are generally 99%, yeah, almost 100%, yeah, generally non-polar. It means dipole moment is not equal to zero. So all these molecules are non-polar. Okay. Now again in that table, okay, I'm just rubbing it then drawing it again, that will be better.
बेटा साथ साथ बना लो, आई एम गिविंग इनफ टाइम. फर्स्ट इज मॉलिक्यूलर टाइप. मैम नॉन पोलर की बात क्या लिखा है आपने? म्यू इज नॉट इक्वल टू जीरो. म्यू मींस डाइपोल मोमेंट इज नॉट इक्वल टू जीरो. सो व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज मॉलिक्यूलर टाइप, नंबर ऑफ बॉन्ड पेयर्स, bond pairs and lone pairs. I am writing it together. Number of bond pairs and lone pairs, arrangement, arrangement means basically geometric. Arrangement means geometric. Shape and examples. B means bond pair and E means lone pair. So how many bond pairs are there? Two. And how many lone pair is there? One. So what is total? Three. Chicken, Agnish. अगर आपका थ्री होता है देन व्हाट इज द शेप इन जनरल? इफ देयर आर थ्री इलेक्ट्रॉन पेयर्स व्हाट इज द शेप? व्हाट इज द अरेंजमेंट? अग्निश आर यू प्रेजेंट? सो यस मैम. अग्निश ओके. साहिल संकेत कैन यू टेल मी थ्री मीन्स? संकेत और शाश्वत कैन यू टेल मी? एंड प्लीज स्विच ऑन योर कैमराज ऑल ऑफ यू अगेन. इन जनरल अगर थ्री इलेक्ट्रॉन पेयर्स होते हैं व्हाट इज द शेप और ज्योमेट्री? संकेत और शाश्वत आर यू प्रेजेंट? ट्रायंगुलर प्लेनर. आंसर क्या है? यस मैम. अच्छा इन दोनों से ही चाहिए था. इट इज ट्रायंगुलर प्लेनर. ओके अच्छा ट्रायंगुलर में आप देख रहे हो कि एक आपका दो होंगे आपके बॉन्ड पेयर, एक होगा लोन पेयर. अच्छा आपको ये साइड ऊपर, एक साइड ऊपर है दो साइड नीचे, यस और नो? यस मैम. जनरली जो साइड अलग होती है हमें ना थोड़ा सा मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर करते हैं सिमिट्री. सिमिट्री मीन्स इट लुक्स ब्यूटीफुल, अट्रैक्टिवनेस, ये हमेशा मैटर करती है थोड़ा सा. ठीक है तो अगर आपके दो बॉन्ड पेयर है एक लोन पेयर, तो व्हाट आई विल शो, मैं लोन पेयर यहाँ दिखा दूंगी लोन पेयर. ठीक है ना? और यहाँ पर मैंने बॉन्ड दिखा दिया बॉन्ड विद बी. यस और नो? हमें इधर भी दिखा सकती थी लेकिन ऐसे आपको ज्यादा सिमेट्री, इट इज मोर सिमेट्रिकल. सो आई एम शोइंग वन लोन पेयर ऑन द टॉप एंड टू बॉन्ड पेयर्स लाइक दिस. तो व्हाट इज द शेप नाउ? नाउ व्हेनेवर वी आर डूइंग द शेप, शेप में वी डू नॉट सी, we don't see lone pair. Lone pair ko chupa do. So what will be the shape now? Can you tell me? V shape? Inverted V? Yes or no? Yes, yes ma'am. So the shape is V shape or bent shape. It is bent. It is like this. This is the shape. Either we call it as bent shape or V shape. And this is present in the case of ozone. All of you know about the ozone. Yes or no? Ozone में क्या होता है? ऑक्सीजन के पास 1, 2, 3, 4, 5, 6. So this is ozone. Another example is SO2. So यहाँ पर मैंने ozone में यही बोला है, यहाँ पर double bond है लेकिन हम उसको एक single ही consider कर रहे हैं. ठीक है? तो आपके दो हो गए bond pair और एक हो गया lone pair. Yes or no? Yes, 6 electrons. 1, 2, 3, 4, 5, 6. एक coordinate, एक के साथ oxygen के साथ इसे bond बना लिया.
पूरा ड्रॉ नहीं करूंगी, इट विल बी मोर कॉम्प्लिकेटेड. सल्फर इज हैविंग वन लिंकर, वन डबल बॉन्ड विद ऑक्सीजन एंड वन कोऑर्डिनेट कोवलेंट बॉन्ड. सो दी मीन H2O आल्सो दिस शेप विल बी देयर. यस इन मीन H2O वी शेप विल बी देयर. नो वी शेप इज देयर बट इट इज नॉट हैविंग टू लोन पेयर्स एंड वन बॉन्ड पेयर. वाटर को अगर आप देखोगे ऑक्सीजन के पास टू लोन पेयर्स होते हैं, इस टाइप का नहीं. आई एम टेकिंग ओनली वन लोन पेयर. एंड कैन यू टेल मी वेदर द मॉलिक्यूल इज पोलर और नॉन पोलर? ओके प्रज्ञा, शिवांश, कैन यू टेल मी, प्रज्ञा और शिवांश ओनली, कैन यू टेल मी वेदर दिस मॉलिक्यूल्स आर पोलर और नॉन पोलर और स्लाइटली पोलर? क्या होगा इसको? टू व्हाट डू यू थिंक? Is SO2 polar or non-polar? Slightly polar. जो इनका resultant है, it is somewhat cancelling out this one. ठीक है? So it is slightly polar. इस केस में आपको dipole moment check करनी पड़ती है. So most of these are slightly polar. Okay. So this is my first type. Now second type is that if AB3E, what is the meaning of AB3E? How many bond pairs? Some three bond pairs and one lone pair. Total kitna aa gaya? Four. Four yes. B arrangement in the case of four. Tetrahedral. Kitna your previous knowledge we are making use of. So four means tetrahedral. Now tetrahedral generally we are showing like this. Okay. Now where will be the one lone pair? Where you want to show one lone pair? Ma'am, at the top. At the top upwards. Well, okay, na, to usko hum alag se dikha dete. So this is my lone pair and these are my bond pairs. Okay. And this is called, what is the shape or geometry? क्या है आपकी geometry? ये arrangement तो है आपकी, इस case में triangular थी. Now in this case it is tetrahedral. All of you know. और if we, what is the shape? Shape में आप इसको हटा दो. Triangle. It is called as pyramidal. ठीक है, तो shape is triangular. Pyramidal. An example we have just done ammonia. Another example is NF3. We had already done the same one. Okay. Next one. Now, if I am taking this AB2E2, AB2E2 means bond pairs are two and there are two lone pairs. ये हम कर रहे हैं tetrahedral geometry में. Tetrahedral में या तो आपके lone pair तो होगा ही ना, क्योंकि ये हम कौन से केस कर रहे हैं, with the central atom is having a lone pair. ठीक है, तो एक lone pair दो bond pair भी हो सकते हैं. अब ये ऐसे भी हो सकते हैं कि bond pair दो है, lone pair दो है, again four. Four means tetrahedral. Again, it is tetrahedral. अच्छा, इस केस में बॉन्ड एंगल बाद में कराती चलो. आज एक पॉइंट मैं समझा रही हूँ. What is the normal tetrahedral angle? 109.5. इस केस में अमोनिया में, will the bond angle be 109.5 in the case of ammonia? अकॉर्डिंग टू विस्पर थ्योरी, कौन सी रिपल्शन सबसे ज्यादा होती है? लोन पेयर फॉलोड बाय बॉन्ड, लोन पेयर बॉन्ड पेयर. इट मींस नॉर्मल जो टेट्राहेड्रल एंगल होते हैं, जैसे अगर मैंने, दिस इज जस्ट फॉर नॉलेज, नो नीड टू राइट, द नॉर्मल टेट्राहेड्रल एंगल, ये इनफैक्ट 12th में भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 109.5 डिग्री होते हैं. बट इन द केस ऑफ अमोनिया,
दिस बॉन्ड एंगल इज 107.8 डिग्री. Now, why this bond angle is becoming shorter? Normal tetrahedral angle is 109.5 degree, but in the case of ammonia, the angle is becoming shorter. What is the reason? ये जो आपका lone pair है, ये bond pairs को repel करेगा. ठीक है? This lone pair will try to repel the bond pair. यानी ये इनको repel करेगा. तो bond pair क्या होगा? पास पास आ गए. So the bond pairs come closer and the bond angle decreases. Is it okay? So in the class, दोबारा समझा देती हूँ. What I am saying कि lone pair जो है ना, ये देखो, one minute. I am just drawing the structure of this. Okay. Now this is my lone pair, black one, and this is the normal This is my tetrahedral. Okay. Normally all the angles are same. बट ये जो बॉन्ड पेयर है ये इनको रिपेल करते हैं. तो लोन पेयर दे विल कम क्लोजर. ओके, तो बिकॉज ऑफ द बॉन्ड पेयर इट इज लोन पेयर इज रिपेलिंग दिस बॉन्ड पेयर. तो ये बॉन्ड पेयर पास में आ गए कंपैरेटिवली. पहले ये दूर थे लेकिन ये एक रिपेल करते तो दिस बॉन्ड पेयर आर कमिंग क्लोजर एंड द एंगल बिकम्स 107.8 डिग्री. दिस इज द केस ऑफ अमोनिया. वन इज द लोन पेयर एंड दीज आर द थ्री बॉन्ड पेयर. इज द पॉइंट क्लियर? हम फिर बाकी कंपाउंड्स में भी यही केस है. हाँ, जहाँ पर भी लोन पेयर होगा इट विल बी देयर. मैम टेट्राहेड्रल में लोन पेयर होगा तो वो रिपल्शन होगी. तो मैम जो आपने स्ट्रक्चर बनाया इसमें भी ऐसा ही होगा? किस वाले में? इसमें? हाँ, इसमें भी यही है. अरेंजमेंट? यस मैम. हाँ, इसमें यही है. ये मैंने जो अमोनिया के बताया, मैंने यहाँ पर एंगल नहीं दिखाया. ज्योमेट्री तो टेट्राहेड्रल ही है ना, है तो वो टेट्राहेड्रल वे में अरेंज, बट द एंगल इज चेंजिंग. ओके, नाउ सी द केस ऑफ टू बॉन्ड पेयर एंड टू लोन पेयर. द बेस्ट एग्जाम्पल यू आर आस्किंग मी जस्ट नाउ वाज इज वॉटर. नाउ इन द केस ऑफ वॉटर, ऑक्सीजन के पास सिक्स इलेक्ट्रॉन्स है, टू इलेक्ट्रॉन्स ने बॉन्ड बना लिया एंड देयर विल बी टू लोन पेयर. सो इन द केस ऑफ वॉटर देयर विल बी टू लोन पेयर एंड टू बॉन्ड पेयर. ओके, Now, what do you expect of the angle? अच्छा, ज्योमेट्री तो आपकी ये हो गई, सेम ही हो गई ना. मैं फिर भी बना देती हूँ. इट इज सेम ओनली. देयर आर टू लोन पेयर. एंड टू बॉन्ड पेयर. ओके, नाउ कैन यू टेल मी वॉट अबाउट वॉट इज द ज्योमेट्री टेट्राहेड्रल? ओके, नाउ वॉट शुड बी द बॉन्ड एंगल? कैन यू कंपेयर द बॉन्ड एंगल ऑफ मिथेन? मिथेन में 109.5 डिग्री, इट इज अगेन टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री. अमोनिया इज अगेन टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री, बट द बॉन्ड एंगल इज 107.8 डिग्री. व्हाट डू यू थिंक इन द केस ऑफ वाटर? विल इट बी लेस और मोर? मैम लेस देन 108. लेस देन मोर? लेस. मैम लेस. लेस क्यों? क्योंकि यहाँ पर दो लोन पेयर्स हैं और लोन पेयर रिपल्शन सबसे ज्यादा होती है. ठीक है, तो ये दोनों लोन पेयर एक दूसरे को रिपेल करेंगे. दे आर रिपेलिंग ईच अदर. तो बॉन्ड पेयर्स वे विल कम क्लोजर एंड इन वाटर द एंगल इज 104.5 डिग्री. तो विद प्रैक्टिस नहीं, मतलब आप चार बार पढ़ोगे आपको बॉन्ड एंगल याद होने लग जाते हैं. ठीक है, क्योंकि ये आपके बहुत फ्रीक्वेंटली यूज एंगल होते हैं इन द केस ऑफ अमोनिया, इन द केस ऑफ वाटर. 104.5 डिग्री. इनफैक्ट अभी मैं दो दिन पहले ही क्लास 12 में बता के हटी व्हाई दिस बॉन्ड एंगल इज लेस देन द नॉर्मल टेट्राहेड्रल एंगल. तो अगर आप 11th में ही अच्छे से कर लेते हो, 12th में आपकी रिवीजन होके आप न्यू टॉपिक्स पे ज्यादा फोकस कर सकते हो. ठीक है, सो दिस इज द एंगल. सो इन दिस केस वी हैव जनरली टू केसेस, और थर्ड केस आपका इस तरह से जनरली नहीं होता है कि लोन पेयर इज इक्वल टू 3, बॉन्ड पेयर इज इक्वल टू 1. We are doing only those cases in which the lone pair is either equal to or more than the bond pairs are more than the lone pairs or they are equal. ठीक है, क्योंकि molecule exist भी होना चाहिए ना. So we are doing only limited cases in which the bond pair number should be equal to lone pair or bond pair should be more. So four में हमने दो cases कर लिए. In both of them the
geometry or arrangement will be tetrahedral and what is the shape in the case of water? What is the shape called as? अगर मैं lone pair को hide कर लूँ तो inverted bent or V shape. Inverted V नहीं बस simply V लिखते हैं bent or V shape. Okay. Now we are coming to the next type. I am rubbing this now. I hope all of you have noted it down. Ma'am, the down right part is not visible. ठीक है नोट कर लो फिर मैं चेंज कर दूंगी शिफ्ट कर लो मैम कैन वी से इन जनरल दैट द एंगल बिटवीन टेट्राहेड्रल व्हिच टेट्राहेड्रल्स विल बी 107.8 नहीं हो जाएगा ना इट इज इन पर्टिकुलर केस यहाँ पर भी तो टेट्राहेड्रल ही है ना ज्योमेट्री तो नॉर्मल टेट्राहेड्रल एंगल इज 109.5 बट इट डिपेंड्स अपॉन द मॉलिक्यूल्स इन सर्टेन मॉलिक्यूल्स इट कैन बी मोर इन सर्टेन इट कैन बी लेस मोर तो नहीं होता लेस हो सकता ओके नाउ नेक्स्ट एग्जाम्पल व्हाट वी आर टेकिंग इज फाइव वाला अभी तक फोर किए थे ना टोटल फाइव फाइव में एक पॉसिबिलिटी है ए बी फोर ई इट मीन्स बॉन्ड पेयर इज इक्वल टू फोर लोन पेयर इज इक्वल टू वन टोटल हो गया फाइव व्हाट इज द अरेंजमेंट ये श्रिया श्रिया ओनली और कोई नहीं बताएगा व्हाट इज द अरेंजमेंट इफ इट इज फाइव पार्ट इज नॉट विजिबल अब ये रब कर दूं ये अब जो इतनी है ना नाउ इट्स ओके मैं शिफ्ट कर दूं ये श्रिया आर यू प्रेजेंट श्रिया लिनोय लिनोय ओके लिनोय कैन यू टेल मी फाइव का क्या मतलब होता है व्हाट इज अरेंजमेंट इफ देयर इज नो लोन पेयर लिनो यू आर नॉट ऑडिबल चैट बॉक्स में आंसर करो ओके हिमांशु कैन यू टेल मी फाइव मींस इंट्रागनल बाय पिरामिडल ट्रायंगुलर बाय पिरामिडल ओके थ्री ऑफ देम आर इन द फॉर्म ऑफ अ ट्रायंगल वन इज अबव एंड अदर इज बिलो Now you know of the angles. These angles are of 90 degree, but the other angles are of 120 degree. Okay. Now my question is, जो आपका lone pair है, you know that lone pair, bond pair repulsion maximum होती है. Now will the lone pair try to occupy angle of 90 degree or 120 degree? Ma'am, 90. 120 रीजन बीइंग लोन पेयर जो होते हैं वो सबसे ज्यादा रिपेल करते हैं तो लोन पेयर हमेशा एक दूसरे से दूर होना चाहते हैं यही तो बताया था कि लोन पेयर दूर हो जाते हैं तो बॉन्ड पेयर दे कम क्लोजर तो लोन पेयर ऑलवेज ट्राई टू हैव द मैक्सिमम एंगल पॉसिबल सो लोन पेयर विल बी एट द एंगल ऑफ 120 डिग्री नॉट एट 90 डिग्री तो अच्छा 120 डिग्री पे ये दो भी है और ये भी है ठीक है ना ये पोजीशन सारी 120 डिग्री वाली तो लोन पेयर कहां जाएगा गाइस ओनली वन लोन पेयर प्लस शुड आई राइट इट इन कीपिंग द ज्योमेट्री ऑफ द मॉलिक्यूल सिमेट्री को ध्यान में रखते हुए ये वाली तरफ जाएगा मैम जहां पर सिंगल यहां पर मैं लोन पेयर को प्रेफर करना शो करूंगी ठीक है So these are my lone pairs and others are my bond pairs. Okay. So geometry is all of you know triangular bipyramidal. Arrangement is triangular bipyramidal. But now what will be the geometry called as? Geometry में अगर मैंने इसको hide कर लिया तो what will it be called as? Seesaw. Seesaw. पार्क में सबने देखा होगा इस तरह का स्विंग होता है सीसो एक लाइन एक इधर बच्चा बैठता है एक इधर इट्स लाइक दिस यस और नो यस ऐसे ही है ना इसको अगर मैं घूम टिल्ट कर दूंगी इट इज लाइक दिस ओनली
मैंने इसको हाइट कर दिया तो इट इज लाइक दिस ओनली वन लाइन वन हेयर एंड वन हेयर सो इट इज कॉल्ड एज सी सॉ यस और नो यस मैम तो शेप इज सी सॉ एंड द एग्जाम्पल ऑफ दिस टाइप इज SF4 एग्जाम्पल इज SF4 मैं नीचे वाला रब कर रही हूँ देन आई विल बी एक्सप्लेनिंग टू यू द एग्जाम्पल्स अगेन हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स इन द वैलेंस शेल ऑफ सल्फर हाउ मेनी तो सिक्स का क्या मतलब है फोर फ्लोरीन है फ्लोरीन के साथ सल्फर विल बी फॉर्मिंग अ सिंगल बॉन्ड मैं यहाँ ड्रॉ कर रही हूँ यू कैन ड्रॉ इट हियर क्योंकि वो विजिबल नहीं होता एस नाउ देयर आर व्हाट वी नो इज दैट एक आपका होगा लोन पेयर एंड देयर आर सिक्स फ्लोरीन सो दिस इज द शेप ऑफ SF4 ओके एंड दिस इज कॉल्ड एज सीसॉ शेप अच्छा इसमें क्या ये बिल्कुल ऐसे ही होंगे थोड़ा सा क्लोजर होंगे बॉन्ड पेयर्स लिटल बिट क्लोजर ओके व्हाई दे आर क्लोजर बिकॉज ऑफ द लोन पेयर बॉन्ड पेयर रिपल्शन ओके ये चैप्टर ना तो इसमें भी एंगल डिफर करेगा इसमें भी एंगल हाँ लिटिल बिट डिफर करते हैं वैसे आपको मालूम है कि एंगल्स 120 और 90 डिग्री के हैं तो लिटिल बिट ये एंगल जो होता है थोड़ा सा कम हो जाता है ठीक है इसमें याद नहीं करने जहां याद करने दैट्स आई एम टेलिंग यू ओके सो व्हाट वी आर कॉलिंग इट एज अ सीसॉ अच्छा इसको हम डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल भी बोल देते हैं समटाइम एनसीईआरटी में वर्ड दिया होगा कई जगह डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल फोर बॉन्ड्स है ना अगर मैं शेप को देख रही हूँ टेट्राहेड्रल फोर का मतलब जनरली टेट्राहेड्रल होता है बट ऑब्वियसली इट इज नॉट टेट्राहेड्रल इट इज डिस्टॉर्टेड टेट्राहेड्रल बट जनरली वी आर कॉलिंग इट एज सीसॉ ओनली कि डिस्टॉर्टेड में कितनी मर्जी डिस्टॉर्शन हो सकते हैं सो दैट्स नॉट मच एक्यूरेट सो व्हाट वी कॉल इट एज डिस्टॉर्टेड सो एनसीईआरटी के आई एम टेकिंग टू टेबल्स टुगेदर वन इज टेबल 4.7 एंड अदर इज 4.8 ठीक है एक्सप्लेनिंग द रीजन व्हाई इट इज कॉल्ड एज सीसॉ ओके नेक्स्ट वन इज इसी के अंदर AB3E2 It means there are three bond pairs and two lone pairs. Now, where will be the two lone pairs present? Siddhant Sharma. Or koi nahi bolega, please Siddhant Sharma or Siddhant Jain. Inke alawa mereko kisi se answer nahi chahiye. Piche wale the bonds. Piche wale matlab inko acha ye jo upar aur niche hote hai na inko hum bolte hai equatorial. इस तरह से ऊपर और नीचे वालों को हम बोलते हैं इक्वेटोरियल नहीं सॉरी एक्सियल और जो ट्रायंगुलर में होते हैं ना इस तरह से दीज आर कॉल्ड एज इक्वेटोरियल किस पोजीशन पर आएगा लोन पेयर फर्स्ट इक्वेटोरियल इक्वेटोरियल पे अच्छा दो है तो किधर दिखाओ लेफ्ट साइड या राइट साइड लेफ्ट साइड लेफ्ट साइड क्योंकि यहाँ पर आपको दिख रहा है दो है यहाँ पर एक है So I am showing there are two lone pairs. So keeping in mind the symmetry, I am showing it like this. इसके ऊपर हमेशा आपके क्वेश्चन आएंगे 11th में भी आते हैं 12th में भी आते हैं और 12th में सोच के चलते हैं हमने बच्चों को 11th में बहुत अच्छे से कराया है ठीक है सो दीज आर एक्सएल में तो 180 डिग्री का मैम वो है एंगल तो वो ज्यादा रिपल्शन होगा वहां पे प्रेजेंट होने चाहिए 180 का नहीं है ना बेटा यही तो बार बार समझा रही थी आपको दिस इज ओनली ऑफ 90 डिग्री है एक बार दोबारा से समझाती हूं डोंट वरी ये देखो तीन आपके हो गए ट्रायंगल यस और नो इनमें एंगल हो गया 120 डिग्री एक ऊपर हो गया अब बताओ ये किसका एंगल बना रहे हैं इसके साथ 90 डिग्री तो ये हमारा किस एंगल पे लेंगे इसके साथ ही तो लेंगे एंगल ठीक है तो इसका एंगल और ये जो नीचे है दे आर एट एन एंगल ऑफ 90 डिग्री विद दीज वंस ओके मैम यस मैम सेइंग ये ऊपर वाला मार्कर एंड डाउनवर्ड मार्कर तो 180 पे है ना एक दूसरे के तो रिपल्शन तो इनसे भी तो हो रही है इसको
मैम पर सबसे ज्यादा तो लोन लोन पैर में होती है, लोन पैर में हो रही है, लेकिन इन दोनों का मैं यही कह रही हूँ कि हम इन दोनों के बीच का एंगल कोई ना कंसिडर करें, हम देख रहे हैं जनरली दो बॉन्ड्स के बीच में एंगल कितना है, तो इसके क्लोजर तो ये बॉन्ड आ रहा है ना 90 डिग्री वाला। यस मैम। तो इनको हम हमेशा 120 डिग्री के एंगल पे कंसिडर करते हैं, और ऊपर और नीचे वाला जो इनके साथ एंगल बनाते हैं 90 डिग्री, और लोन पेयर विल गो टू द 120 डिग्री एंगल। इज द पॉइंट क्लियर? सो हियर व्हाट वी हैव गॉट आर बी 180 लाइक दिस, कहीं पे भी एंगल। इज इट ओके? अच्छा, नाउ व्हाट इज दिस? ज्योमेट्री तो सेम ही हो गई, ट्रायंगुलर बाईपिरामिडल ज्योमेट्री, और अरेंजमेंट इज ट्रायंगुलर बाईपिरामिडल। Now, what is the shape? इसको छुपा दो क्या? T-shape. It is called as T-shape. ठीक है? So, this shape is called as T-shape. And example is ClF3. How many electrons in chlorine? 7. 3 ने bond बना लिए. तो 1, 2, 3 क्लोरीन का देखो 1, 2, 3 थ्री ऑफ देम आर फॉर्मिंग द बॉन्ड विद फ्लोरीन। कितने बचे 7 में से? 4 मीन 1, 2, 3, 4 सो दिस इज ClF3 दैट इज टी शेप, और इट इज एक्चुअली डिस्टॉर्टेड। ठीक है, इट इज डिस्टॉर्टेड टी शेप या जनरली टी शेप, क्योंकि लोन पेयर रिपल्शन की वजह से थोड़ा सा पास में चले जाएंगे। तो अगर आप ऐसे भी दिखा सकते हो, और आप इसको हल्का सा डिस्टॉर्टेड भी दिखा सकते हो, यहाँ पे नहीं दिखा रही, हाँ ये शेप में। ठीक है, सो दिस हल्का सा डिस्टॉर्टेड, बहुत ज्यादा नहीं, स्लाइटली डिस्टॉर्टेड। सो दिस इज ClF3, और नहीं एग्जाम्पल निकालना ना बहुत इजी होता है, ऐसे नहीं कि तुम्हें रटने हैं। देखो 3 बॉन्ड पेयर और 2 लोन पेयर, लोन पेयर का मतलब कितने इलेक्ट्रॉन्स हो गए 4, 4+3 7, यानी वैलेंस शेल में 7 इलेक्ट्रॉन। 7 इलेक्ट्रॉन्स किसके वैलेंस शेल में होते हैं? हैलोजन्स। आई कैन टेक एनी ऑफ द हैलोजन एग्जांपल। ठीक है, 3 का 3 बॉन्ड पेयर मींस एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया, लोन पेयर मींस शेयरिंग नहीं हुई, तो लोन पेयर का मतलब हो गया 4 इलेक्ट्रॉन्स और 3 इसके अपने, 4+3 7। तो एग्जाम्पल इज ClF3, BrF3, ऑल दीज आर एग्जाम्पल्स। Br मींस ब्रोमीन, BrCl3, in all these what we have are having is this type of geometry. Clear? So, agar ek halogen hai, to it can form these type of bonds. Okay, now in this I am coming to the next case. AB, achha lone pair maine kaha isse kam nahi ho sakte bond pair se, to next is 5 wala ho gaya, over ho gaya. Theek hai, I am rubbing this again. And they cannot be equal also. Equal इस केस में तो नहीं हो सकते ना? पहले वाले में तो हमने किए थे equal 2 lone pairs and 2 bond pairs. Okay. Next, what we are taking is A B 5 E. यानी there are 5 bond pairs, 1 lone pair, so total is 6. अब हम 6 वाला कर रहे हैं, ठीक है? 5 bond pairs, 1 lone pair, and the total is 6. अच्छा रिशभ, आज मेरे से एक बार बात कर लेना, रिशभ और लिनोय कल बेटा, और रिशभ और लिनोय इसके ऊपर कुछ भी तुम्हें क्विज और एनीथिंग एल्स वी विल बी टेकिंग। ठीक है, bond pair is 5, lone pair is 1, तो प्लीज गो थ्रू द टॉपिक वेल। Okay, now in this case total is 6, so arrangement is, what is the arrangement? Octahedral? Octahedral. Or square bipyramidal. Okay, now octahedral or square bipyramidal means it is like this. 4 of them are in the form of a square, 1 above and 1 below. All the angles are of 90 degrees. ओके, नाउ वेयर शुड आई शो अ लोन पेयर? अच्छा 4 तो आपके स्क्वायर में होते हैं, हम इसको इस तरह से बना देते हैं।
चार हो गए स्क्वायर में, एक ऊपर और एक नीचे, लोन पेयर मैं कहाँ दिखाऊंगी, स्क्वायर में या ऊपर या नीचे में से कहीं? Where should I show? नीचे भी दिखा सकते हैं, ऊपर भी दिखा सकते हैं, सेम ठीक है ना? बस स्क्वायर में क्योंकि चार है, हम इसको नहीं बिगाड़ेंगे क्योंकि एक स्क्वायर बन रहा है हमारा, ठीक है? तो वन ऑफ द लोन पेयर आई कैन शो एनी वेयर, ऊपर दिखाओ नीचे दिखाओ इट डजंट मैटर, ठीक है? जब हम इसकी शेप कर रहे हैं तो एक पिरामिड कम हो गया ना हमारे, केवल शेप करते हुए व्हाट वी हैव गॉट इज दीज आर माय एंगल्स, सो इट इज कॉल्ड ए स्क्वायर पिरामिडल, ठीक है? ऑक्टाहेड्रल का मतलब होता है बाय पिरामिडल, लेकिन एक पिरामिड पे मेरा लोन पेयर आ गया तो इट इज कॉल्ड ए स्क्वायर पिरामिडल। मैम इसकी थ्री डी शेप कैसे बनेगी, एक बार समझा दो दोबारा बोलो। एक्चुअल शेप मैम ये जो ऑक्टाहेड्रल है इसकी थ्री डी शेप कैसे बनती है मैम, पेंसिल से समझा दो ना, दिस इज व्हाट यू आर सेइंग। हां मैम ये बन गया स्क्वायर, दिख रहा है ऐसे, ऐसे ले सकती हूँ ना मैं, वन टू थ्री फोर? यस मैम। ठीक है, अब एक ऊपर है एक नीचे है, इसके लिए मैं ये पेन यूज कर रही थी, चलो एक ऊपर है, कैन यू सी, कैप ले लो पेन का, एक नीचे, पेन एक नीचे हो गया, जस्ट वेट मैं बस सिक्स पेन सी है, मैं पेन ले लू मैम, एक नॉर्मल स्क्वायर के बस ऊपर नीचे सेंटर में वो आ जाएंगे ना दो और, हाँ दैट्स ऑल। ये देख लो, वन टू थ्री फोर, फोर ऑफ देम आर इन द फॉर्म ऑफ अ स्क्वायर, यस और नो? फोर आर इन द फॉर्म ऑफ अ स्क्वायर, एक ऊपर आ गया एक नीचे आ गया, यस और नो? मैम एक्स वाई जेड एक्सिस, इज इट ओके, दिख रहा है पूरा डायग्राम? यस यस, फोर ऑफ द स्क्वायर आप देख रहे हो, ये एंगल भी 90 का है, ये भी एंगल 90 का है, सारे एंगल्स ऑल द एंगल्स आर ऑफ 90 डिग्री, दिस एंगल इज ऑफ 90, दिस एंगल इज ऑफ 90 डिग्री, सो इन दिस केस ऑल द एंगल्स आर ऑफ 90 डिग्री, ठीक है? तो हमने क्या किया, एक जगह मेरा ये लोन पेयर आ गया, ऊपर दिखा दो या नीचे दिखा दो, ये मेरा आ गया लोन पेयर और नीचे मैंने दिखा दिया बॉन्ड पेयर, ठीक है? ये तो ओके ज्योमेट्री, और जब हम शेप देखते हैं व्हाइल सीइंग द शेप वी डू नॉट टेक इनटू काउंट लोन पेयर, मैंने लोन पेयर हटा दिया, तो नाउ व्हाट इज द शेप, चार स्क्वायर में और एक नीचे पिरामिड बन गया, तो शेप इज कॉल्ड ए स्क्वायर पिरामिडल, इज इट ओके? यस मैम। It is called a square pyramidal. Now the example is, अच्छा example खुद निकाल के बताओ, चलो five bond pairs और एक lone pair है, तो क्या होना चाहिए, total electrons कितने हो गए, मेरे को central atom बता दो बस, bond pair का electrons halogen seven yeah halogen ले लिया, अब पांच बॉन्ड पेयर यानी सिंगल बॉन्ड बनेंगे ना, तो इफ आई एम टेकिंग इज सी एल एफ फाइव, इफ आई एम टेकिंग इज सी एल एफ फाइव, बी आर एफ फाइव, आई एफ फाइव, बिटवीन एनी टू हेलोजन्स, ठीक है? तो ये हो गया क्लोरीन, यहाँ पर हो गया फ्लोरीन फाइव, एंड देयर इज वन लोन पेयर, so it is called a square pyramidal. तो ऐसा नहीं है कि आपको examples रटने हैं, with practice अगर आप करो कि आपको याद, मतलब खुद ही समझ आने लग जाएगा, खुद निकाल सकते हो examples. Okay, और क्या क्या, yes ma'am, दूसरी classes भी हैं ma'am, और time बताया कि उन्होंने time देखा ही नहीं, forgot, sorry बेटा, कोई नहीं, एक बार प्लीज बता दिया करो, कई बार होते हैं मैं बोल देती कि मैं पांच मिनट एक्स्ट्रा ले रही हूँ, अदरवाइज प्लीज टेल, ओके यू कैन लीव नाउ, ऑल ऑफ यू कैन लीव, सॉरी, थैंक यू मैम।